दादे स्कूटा पर के बैठ स्कूटा पर का बोलते सेट दे इसका सेट का है स्क्रू का स्क्रू वगैरह आए होंगे ना सर भाई दुनिया देख के क्या कहेगी भाई एक सिस्टम में इतने बंदे लगे रवि अब तो मार मार भगाना यार हाँ लगाएंगे लाए तो आप ही हो यार गलती मेरी ही है मतलब गलती कर दी तूने भी क्या कर देंगे बता रहा गलती कर दी तूने भी रवि गलती कभी करता ही नहीं है भाई रवि जितना बढ़िया लड़का तुम्हें कभी मिलेगा ही अबे जिस दिन तू रवि जितना बन जाएगा ना तेरा नाम हो जाएगा जिस सेंटर में दो बच्चे खेलने को मिला था अबे नवीन की तरह तो बनियो मत गलती से वरना तेरी तो गांड मार लेगा ढंग से दुनिया रवि सही बोल रहा हूँ ना नवीन जितना मत बनी गलती से तो चला जाएगा नवीन तो झेल भी लेता तो झेल भी नहीं पाएगा इसको नवीन के अंदर ले देता काम में अरे नहीं लगाना ना यार स्क्रू नहीं ये रहा ना स्क्रू क्या करना लगा के ऐसा क्या है ऐसा देखो नहीं देखा दो तीनों लगाने के बाद दो तीनों खोल देंगे फिर लगाएंगे फिर खोलेंगे फिर लगाएंगे लगाने भाई लगाने तो दे तुझे क्या दिक्कत हो रही है मैं तो सीख रहा हूँ भाई पहली बार तो ऐसा संभल कर रहा हूँ यार तो सीखूंगा नहीं क्या रेड वाटर है क्या ये गाड़ी हाँ एसी बोलते हैं इसको सर डालते हैं पानी ऐसे निकालते हैं ना इसको मदद कर दिए कर यार अबे थोड़ा लगाने से पहले फैन लगा लो इसी को लगाया जाता है क्या फैन लगे हुए तो शॉप पे दिखेगा बिना लगे शॉप पे तो नहीं दिखेगा अंदर कैसे आएगी इसके ऊपर पंखा लगाने का मतलब बेटा फैन लगता है इसमें इधर से 4 फैन होते हैं इस तरफ एक उधर दो उधर अच्छा ऐसे घुमाओ घुमाओ फैन घुमाओ हाँ इसको लाइट वाइट तो है नहीं तो लाइट इसके अंदर है तुम लगाओ तो लाइट सब चीज़ है इसमें क्या लगेगा इसमें फैन कैसा लगाएगा तो फैन लगेगा क्या तो लगेगा स्क्रू तो दे फिर ये वाले स्क्रू लगेंगे यही लगेंगे ये लगेंगे लंबे वाले हैं यही लगेंगे लंबे स्क्रू है देख नहीं रहे छोटे लगे नहीं सकते जगह ही कितने लगने की स्क्रू ड्राइवर दे आज आज भी मेरे दिखा रहा हूँ भाई अभी मौका सीख सिखा रहा तो सीख लेता हूँ मेरे को तो कोई भी सिखा दे मैं सीख लेता हूँ अब रवि भी कुछ सिखाएगा ना एक बार तो मैं सीख लेता हूँ मैं उसको शर्म नहीं करता कि भाई कौन सिखा रहा है वो सब चीज़ें मैं नहीं मानता भैया यहाँ पे हेलमेट रखा था क्या कोई हेलमेट तो नहीं रखा अपने अंदर देख लो अंदर जाके अरे सर क्या हो गया कुछ सहायता करिए कुछ हेल्प नहीं want any help I want to assemble this PC एक बात बोलूं ना पंखा उल्टा लगाना चाहिए है ना ये लगा सही लगा है दूसरा पंखा तो 2 पेच और तो लगाओ 4 पेच लगेगी जब ढीला होता है ना तब दुनिया दोबारा फिर पूछने आती है दो पहले लगा दूंगा ना सेट हो जाएंगे अपनी अपनी जगह पर फिर दोबारा खोलोगे लगाने दूसरा जगह पे सेट कर रहा हूँ इसका जो जगह है नट लगाने में दिक्कत होती है ना बस
अभी दो बोतल लिया दो है ना पहले वायर लगा लो फिर फैन लगाना कौन सी वायर लगा ली कैसा लगा मेरा स्कूल ड्राइवर ये साले ठीक है बेटा हाँ लगाओ ना आगे करो लगाओ ना आगे करो अरे लगाओ उधर करो ना अरे तुम लगाओ ना अरे बोल अरे रहा लगाया ना तुम खुला दिख रहा है यहाँ पे गैप आगे करो बस नहीं गया टाइट तो कर पहले बस करा। ला ब्रो बड़ा धीरे धीरे लगा रहा मैंने मानता हूँ असेंबल नहीं किया है कभी सीख जाऊँगा एक दिन तू भी सीखा कहाँ से यहीं से सीखा है क्या चाहिए फैन लेटेस्ट नहीं समझा सीखा है कैबिनेट तो अपन बात है सीखा तो है ना हाँ सीखा है लेकिन हाँ तो बस बिना सीखे तो मैंने खुद भी नहीं जाना हाँ तो बस ठीक है मैं नहीं करता ये सब चीज़ें बिना मैं सीखे ये लैपटॉप ही पकड़ा नहीं करता था हूँ मैंने है ना राजेश लैपटॉप ही किया मैंने आज नहीं सीखा कैसे पीछे भी ढीला करता है जरूरत नहीं है जो जो कुछ भी हिलते हिलते भाई पीछे लगेगी पीछे अरे नहीं लगाना इसको जहाँ सूरज लगता है वो पीछे बस सर बस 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 छोड़ दो वायर लगाओ ना वायर लगा लेंगे फिर उसके बाद जाकर तू कह रहा अंदर ही लगा दो यही कह रहा था वायर मिसिंग हो गई मतलब लाओ और हाथ घुसाना पड़ेगा अगर घुस गया ठीक है नहीं घुसा तो दोबारा खोलो पानी कुछ निकालना नहीं है इसमें बोर्ड में लगाना है आता है मुझे लेकिन मैं अंदर से लगाऊंगा इसमें होंगे 4 पोर्ट होंगे फैन के चार या तीन पोर्ट होंगे इसको रहने दो कुछ बोलना है पता है मुझे इसको तो छोड़ दे ये वाली हो रखनी है 3 पोर्ट होंगे इससे बोलवाने के लिए चार पोर्ट इसमें फैन लगाने के चुप रहेगा तू सीखूंगा वरना सही कर रहा मैं तो बोलता रहेगा तो मैं सीखूंगा ऐसे यार कैसा बनता है यार यार इसमें लाते साटा वाला साइड लगा दिया ये ले पकड़ 8 ड्राइव है 8 ड्राइव तो लगाना 8 ड्राइव नहीं तो मत लगाना लगा रहा हूँ जितनी ये साइड लगा देना बंदे के पास खुश हो जाएगा कम से कम हमारे पास ही रह जाएगा बंदा हाथ में देखता था खुश होता है हाथ में नहीं देगा तो खुश कैसे होगा उसके पास पहुंच जाएगा ना सब चीज़ें नहीं बंदा हाथ में रहता ना तो सोचता हाँ ये सामान है मेरा हाथ में नहीं है तो क्या सोच रहे हो अरे भाई कल को जरूरत पड़ गया उसको वो जहाँ रखेगा वहाँ से निकाल दो लगा लेगा उसको इंजीनियरिंग करनी पड़ेगी नहीं आता हो बात करवाएगा बात फिर भी वैसे होगा वो उसको बनने में तो मजे मिलेंगे जो लगवाएगा जो लगाएगा लगे हुए मिलेंगे चाहता है क्या तो इंजीनियर कोशिश कर देंगे
नीचे की साइड। ये जेंट आउट फर्स्ट है, जेंट आउट सेकंड। जेटा नहीं है, ये नहीं ये बहुत वाला अपना देखते हैं बाहर, दूसरे नहीं देखते, या कोई भी शॉप का लगी ना हो, उसको पता हो बाई चांस वही बता दो। ये कीर्ति सीकर बिल्डिंग है, जब भी रहने वाले के नीचे है। इसमें भी है, दाल का वो है। ये आया ना ये मेरा दिल्ली कैंप से है। आदर्श चलो भैया, आपके पास आया था मैं। बताओ ना सर, तो ये लैपटॉप इसमें ना थोड़ा दिक्कत होती है। क्या दिक्कत आ रही है? फिर तो इधर आ जाओ भैया।